नमस्कार। सबसे पहले माँ सरस्वती के चरणों में वंदना प्रस्तुत करती हूँ। हे मेरी माता भार्या विधाता, करते नमन हे माँ वीणा पाणी। तेरे गुणों की महिमा है इतनी, जो जग से ना जाए बखानी। करते हैं हम सब कर वंदन माँ, दे दो हमें भावों की रवानी। और हे पद्मासिनी हे हंसासिनी, प्रेम लुटा दो हे माता रानी। ज्ञान के तुझ में है सागर समाए, थोड़ा सा ज्ञान तो अब भर दो माँ। हम सब तेरे ही चारण है बस, चरणों का चरणामृत दे दो माँ। आए शरण है तेरी ओ मैया, बुद्धि को विकसित अब कर दो माँ। और चलता है तुझसे ही संसार सारा, हमको भी ज्ञान का अमृत दो माँ। हमको भी ज्ञान का अमृत दो माँ। इसके साथ ही मेरी जो दूसरी रचना है वो है दिनकर। दिनकर सूर्य। निशा के घोर तिमिर को हटा देता दीप बनकर, प्रकृति का एक संचालक, दिवस का देव है दिनकर। प्रभात की नव मृदुल किरणें बिखेरती स्वर्ण छटाओं को, देती हैं नित नया जीवन धरा की आत्माओं को। प्रकृति की स्फूर्ति का है स्रोत, जीवन चक्र संचालक। धरागर मात है अपनी, तो रवि है पितृ सा पालक। है भरता नित नया उत्साह, सदा एक तात की भांति। सुबह और सांझ का यह प्रेम, देता मात की भांति। यही है जीवन का संरक्षक, यही उम्मीद का घेरा। कभी जब हो तमस से मन, तो बने उम्मीद सवेरा। ऊर्जा स्रोत है जग का, अनुपम दिव्य तेज इसका। करूं मैं वंदना इसकी, है दिनकर देवता सबका। अगली मेरी कविता है बन जाओ बस। इस कविता में मानव को मानवता के गुणों को अपनाना चाहिए, ये बताया गया है। सुनिएगा। बन जाओ बस एक मानव तुम, और न कुछ एहसान करो। किस कारण यह जीवन पाया, बस उसकी ही पहचान करो। इस माटी में हो जन्म लिए, इस माटी में ही मिलना है। सद्कर्मों को करके ही अब हमें पुष्प सा खिलना है। मत बन जाओ अमर बेल तुम, अब जीवन ना बर्बाद करो। अगर खुशी ना दे सकते तो दुख का भी ना पर्याय बनो। जीवन एक अनमोल रत्न है, तुम मानो चाहे ना मानो। आए किस उद्देश्य यहाँ हो, सबसे पहले ये जानो। मानव हो मानवता का तुम, अब हृदय पुंज में वास करो। दुनिया के हर एक मन में भी इसका भी संचार भरो। जब नेक राह पर चल दोगे तो आत्म तृप्ति मिल जाएगी। इस जीवन से उस जीवन तक अमर तुझे कर जाएगी। मेरी अगली कविता है पर्वत। स्थिर अचल अडिग अविनाशी, तुंग शिखर बर्फीली घाटी। औषधि वन खग मृग का रक्षक, सरिता स्रोत का पद प्रदर्शक। सीमा रक्षक समधीर बलशाली, शीत पवन नित बहे निराली। अपार संपदा लिए समेटे, देता कण कण से खुशहाली। खड़ा हुआ है सीना ताने, धरती का सब प्रहरी माने। रखे गर्व से ऊंच शिखर को, मातृ रक्ष का गौरव पाने। प्रेम हृदय की नदी बहाता, धरती को खुशहाल बनाता। चरण वंदना करने माँ की, सागर में नित स्नेह मिलाता। स्वच्छ धवल हिम मुकुट लगाए, शौर्य धीरता सदा जगाए। देव मुनि के आलय वाला, अचल अटल पर्वत कहलाए। प्रस्तुत है मेरी अगली कविता हलदर किसान। धरती का सीना चीर के हलदर, बीज धरा पर बोता है। सींच स्वेद की बूंदों से वह, तृप्त धरा को करता है।
ना झुके कभी, ना रुके कभी, मौसम कितना भी सख्त हो, बंजर को भी उपजाऊ बना दे, चाहे कितनी भी सख्त हो। भरता न कभी वह दम्भ यहाँ, बस कर्म वह अपना करता है। वह वह रंक भले ही हो धन से, पर ईमान से झोली भरता है। देकर जीवन हर प्राणी में, वो प्राण सभी में बोता है। सच्चे अर्थों में धरती का ईश्वर हलधर ही होता है। सच्चे अर्थों में धरती का ईश्वर हलधर ही होता है। प्रस्तुत है मेरी अगली रचना, जो है एक कागज ही तो है। बचपन से बुढ़ापे तक लेकर हर सुख दुख के अनुभव को, हर जीत हार के दर्पण को सीने पे दिखाने वाला एक कागज ही तो है। बचपन के उन बारिश के दिनों में नाव बनाकर होठों की मुस्कुराहट को किलकारी बनाने वाला एक कागज ही तो है। छोटे से अस्तित्व में अपने बचपन के उन ख्वाबों को जहाज बनाकर आसमान में पंख लगाकर उड़ने वाला एक कागज ही तो है। हर कलाकार की प्रतिभा को, हर कवि की अपनी रचना को, सीने में उमड़ती प्रेमी की हर भावनाओं की सीमा को अपने अंदर समाने वाला एक कागज ही तो है। शिक्षा के हर अक्षर को, अपार ज्ञान के सागर को, जीवन में खुशियां देने वाले धन की हर एक कीमत को अनमोल बनाने वाला एक कागज ही तो है। एक कागज ही तो है। प्रस्तुत है मेरी अगली रचना, धन। मैं धन हूँ, निर्धन के बस में नाम में हूँ, अमीर के आराम में हूँ। नेता के हूँ लालच में मैं, भ्रष्टाचारी की लार में हूँ। मैं धन हूँ, जीवन की सुख सुविधा में हूँ, जीवन की हर दुविधा में हूँ हर उत्सव त्योहार में मैं, लाचार की हर सेवा में हूँ। मैं धन हूँ, रिश्तों के बीच करार में हूँ, रिश्तों के बीच दीवार में हूँ हर झगड़े और रार में मैं, और रिश्तों के भी प्यार में मैं धन हूँ। माना जीवन की जरूरत हूँ, हर वर्ग की मैं ही हकीकत हूँ। बहुत कुछ पर नहीं सब कुछ, हर हृदय भाव व्यक्तिगत हूँ। मैं धन हूँ। अगली मेरी जो रचना है वो है बचपन की यादें। वो बचपन की यादें, वो बचपन की बातें, वो मस्ती भरे दिन, वो मस्ती भरे पल, वो हंसना वो रोना, वो हर पल फुदकना, वो गाना बजाना, रूठना और मनाना, वो मस्ती के दिन और मस्ती की रातें, दोस्तों से करते थे घंटों भर बातें। वो छुट्टी के दिन और स्कूल की पढ़ाई, शरारत पर होती थी जब वो पिटाई, तो गुस्से भरी उस नजर का उठाना, फिर पल भर में फिर से वो ऊधम मचाना। वो होली के दिन और दिवाली की रातें, जब हर पल ही होती थी मस्ती की बातें। परीक्षा के दिनों में वो घबरा के पढ़ना, पढ़ते पढ़ते वो गर्दन का झटकना, वो आंखों से नींद की लड़ाई का होना, वो सोना वो जागना, वो जागना वो सोना, वो पापा की डांट, वो मम्मी का प्यार, वो भैया की लड़ाई, वो छोटों का प्यार, वो अपनी गलती को ना गलती बताना, वो लड़ना झगड़ना, वो रोना रुलाना, वो अपने खिलौनों को चुपचाप छिपाना और अपनी हर चीज को अच्छा बताना। बारिश के दिनों में वो नंगा नहाना, नाव बनाकर फिर उसको बहाना, इंद्रधनुष के रंगों में खोना, उन रंगों को ही अपने सपनों में पिरोना। वो अल्हड़ पन्ने में ख्वाबों की बातें, सपनों में जब छोटी लगती थी रातें, वो धीरे धीरे फिर जवानी का आना, उस मस्ती उमंग का दबकर रह जाना। उन भावुक दिनों में
कदमों का फिसलना, बहकना, महकना, फिर उठकर संभलना, वो बातों विचारों में बड़प्पन झलकना, वो दिल का किसी वक्त धक धक धड़कना। आती है याद जब भी ये यादें, तो होठों पर छा जाती है एक खुशी सी। वो दुनिया थी जैसी, वो अब क्यों नहीं है, क्यों जीवन में फिर से ये बचपन नहीं है, क्यों जीवन में फिर से ये बचपन नहीं है। और श्रोताओं, अंत में प्रस्तुत है मेरी आखिरी कविता, माझी बनकर। माझी बनकर जीवन की नाव को लहरों से बचाता चल, माली बनकर इस उपवन का हर फूल खिलाता चल, दीपक बनकर हर अंधकार को दूर सदा कर दे, और इंद्रधनुष के रंगों से कण कण में रंग भर दे। पानी बनकर हर प्यासे की प्यास बुझाता चल, माली बनकर इस उपवन का हर फूल खिलाता चल। सुख बनकर हर दर्द आह को जीवन से जुदा कर दे, खुशियां बनकर हर होठों पर मुस्कान जरा भर दे। सब अपने हैं सबको ही एहसास कराता चल, माली बनकर इस उपवन का हर फूल खिलाता चल। साथी बनकर हर दुश्मनी को खत्म सदा कर दे, शूलों से भरे हर हृदय में फूलों की महक भर दे। हर दुश्मन को भी प्रेम भाव से सीने से लगाता चल, अपनी मंजिल को पाने के जत्न सभी कर ले, अपने सपनों के सपनों को जगती आंखों में भर ले। हर विघ्न मुसीबत कष्ट हार को सहकर भी जीता चल, माली बनकर इस उपवन का हर फूल खिलाता चल। अभी आपने सुना वंदना चौधरी